हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कि देखिए मेरा एसएसडी है और एक कैडी है। एसएसडी डीवीडी जो है ये यहाँ से हम निकालेंगे और इस डीवीडी को रिप्लेस करके हम इस जगह में कैडी के सहारे एसएसडी लगाएंगे। मतलब मेरा हार्ड डिस्क भी रहेगा और एसएसडी भी रहेगा। एसएसडी में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम रहेगा और हार्ड डिस्क मेरा स्टोरेज का काम करेगा। तो ये जो आपका डीवीडी है इसका लॉक मतलब ऊपर का जो ये फ्रेम होता है उसको हम लॉक जो है सही से खोलना होता है। लॉक खोल कर आपका जिसमें हम एसएसडी लगाएंगे, कैडी, उसे कैडी बोला जाता है, उसमें उसका मेन जो लॉक है उसमें लगाया जाता है। ये रहा कैडी और इसमें हम ये रहा एसएसडी। ये एसएसडी हम इसमें लगाएंगे। 128 GB का एसएसडी है और ये इसका देखिए कैडी में ये प्रॉपर फिट हो जाएगा। ये 9.2 mm का आपका एसएसडी है, तो इसमें आपका फिट हो जाएगा। इस तरह इंस्टॉल कर लेना होगा इसे। ये सही तरीके से लग गया है, चेक कर लेंगे। और ये दोनों तरफ मतलब पीछे तरफ स्क्रू है, इसे हम यहाँ स्क्रू मतलब देना होगा हमें, ताकि ये आपका एसएसडी जो है ये कैडी में ये आपका सही तरह फिट रहे, खुले ना। ये स्क्रू जो है स्क्रू हमें यहाँ टाइट करना होगा। और ब्लैक वाला जो एक लॉक है ये हम यहाँ डीवीडी से खोलकर हम इस कैडी में लगा देंगे, ताकि लैपटॉप मतलब पता ना चले कि इसमें एसएसडी लगा हुआ है या डीवीडी लगा हुआ है। ये पूरा का पूरा मतलब कंप्लीट लैपटॉप देखने में बढ़िया भी लगेगा और एसएसडी लगा हुआ ये पता भी नहीं चलेगा। तो देखिए मेरा लॉक हो गया है और ये स्क्रू टाइट कर देंगे। टाइट कर दिए। अब एक बार डिस्प्ले में देख लेंगे हमारा एसएसडी शो कर रहा है कि नहीं। हार्ड डिस्क और एसएसडी ये दोनों शो करना चाहिए, तभी हम एसएसडी में अपना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हैं। शायद हमारा लैपटॉप में चार्ज नहीं है, हम चार्जर लगा के फिर चेक करते हैं। F9 प्रेस करके हम बूट ऑप्शन में जाते हैं। यहाँ पे मैं हमारा एसएसडी और हार्ड डिस्क देखिए दोनों दिख रहा है। 128 GB का एसएसडी है और हार्ड डिस्क दोनों है। तो इस तरह हम कर सकते हैं खुद से, और इसका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने का तरीका हम एसएसडी में आपको बताएंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।